एक तोता रोज अपने मालिक को मोबाइल पर पैसे कमाने के वीडियो देखते देखता था। तोते ने सोचा, अगर पेड़ लगाकर ऑक्सीजन फ्री में मिलती है तो लोग इसे बेचते क्यों नहीं। उसने गांव में ऑक्सीजन बैंक खोला, जहां हर पेड़ के बदले लोगों को उन ऑक्सीजन पॉइंट्स मिलने लगे। गांव वाले पेड़ लगाने लगे, हवा साफ होने लगी। जब टीवी चैनल ने खबर दिखाई, तोते ने बनाई दुनिया की पहली ऑक्सीजन करेंसी। तोता रोने लगा, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।